हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आई होप आप सब बहुत अच्छे से हैं। और आज हमारी स्टिचिंग की क्लास की सेकंड वीडियो होगी, तो वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। और इस चैनल पर आपको स्टार्टिंग से लेकर एंड तक सब सिखाया जाएगा, तो वीडियो को स्किप किए बिना एंड तक देखिएगा। और आज की वीडियो में हम 2 स्टेप क्लियर करेंगे, ठीक है। आज की हमारी सेकंड क्लास होगी, तो आप अपनी नोटबुक और पेन, स्केल सब साथ में रखिएगा, जिससे कि आपको दिक्कत ना हो। और नोट्स आप बनाते रहिएगा, जिस तरह से आपको समझ आए ना उसी तरह से आपने अपनी कॉपी में लिखना है। ये नहीं कि मैं एक एक चीज़ मैं खुद लिखवाऊंगी, नहीं, उससे आपको बाद में समझ नहीं आने वाला है। जिस तरह से मैंने बताना है और आपके माइंड में जिस तरह से आपको सेट बैठता है, आई मीन्स टू से दैट कि जिस तरह से आपको समझ आता है आपने उसी तरह से उसे पॉइंट आउट करना है, उसी तरह से आपने उसको नोट करना है। तो पहली क्लास थी हमारी जिसमें हमने सीखा था कि बॉडी से हमने नाप कैसे लेना होता है और कहाँ कहाँ से लेना होता है, और इस जगह को क्या बोलते हैं, इस जगह को क्या बोलते हैं। हमने हर चीज़ जो है वो बताई थी फर्स्ट वीडियो में। अगर आपने नहीं देखी है तो आप मेरे चैनल पर जाकर फर्स्ट वीडियो देख सकते हैं, हमारी स्टिचिंग की फर्स्ट क्लास देख सकते हैं। और आज हमारी सेकंड क्लास होगी, तो आपने कोई भी पॉइंट छोड़ना नहीं है, आपने हर क्लास अटेंड करनी है, जिससे आपको मतलब कहीं पर भी परेशानी ना हो। अगर आपकी कोई क्लास छूटती है तो आप फिर से उसे देख सकते हैं। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आई होप आपने नोटबुक और पेन ले लिया होगा, तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं, ठीक है जी। फर्स्ट क्लास आपने देख ही ली होगी कि उसमें हमने बॉडी से नाप लेना सीखा था कि कैसे हमने कहाँ कहाँ से किस तरह से नाप लेना होता है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो आप मेरी फर्स्ट वीडियो देख सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, ठीक है जी। तो ये रही हमारी फर्स्ट क्लास और अब आज हमारी सेकंड क्लास स्टार्ट है, ठीक है। तो आप भी अपने बुक पर नोट कर लीजिएगा। तो इसमें हम सीखेंगे कपड़े का आइडिया लगाना। कपड़ा सीधा और आड़ा कैसे होता है, लंबाई चौड़ाई कपड़े की, कपड़े को कट कैसे किया जाता है, कपड़े की शेप क्या होती है, ठीक है जी। तो आज की हम इस क्लास में ये वाला टॉपिक क्लियर करेंगे। तो पहले मैं आपको यहीं पर ड्राइंग करके बताती हूँ कि कपड़ा क्या होता है और किस तरह से हम कपड़ा लेते हैं, ठीक है जी। तो ये हमारा कपड़ा होता है 4 मीटर। आप इसको समझ लीजिए कि हमने ये 4 मीटर कपड़ा लिया है, ठीक है। तो ये हमारी कपड़े की लंबाई हो गई, इस तरफ को हमारी कपड़े की लेंथ होगी, ठीक है। मैं साथ साथ में लिख रही हूँ, आप अपने नोट बनाते रहिएगा। और ये हमारी कपड़े की चौड़ाई होती है, यानी कि विड्थ होती है, ठीक है। कपड़े की लंबाई और चौड़ाई, इसमें 2 ही पॉइंट होते हैं क्लियर करने वाले, तो ये 2 पॉइंट आपको समझने हैं। कपड़े को जो कट किया जाता है तो वो लेंथ के अकॉर्डिंग किया जाता है, ना कि विड्थ के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो मैं आपको फैब्रिक के ऊपर बताती हूँ। तो ये मैंने एक पीस लिया है कपड़े का, जिसमें एक तरफ कन्नी है और एक तरफ कन्नी नहीं है, ठीक है। तो ये हमारी कन्नी है और ये हमारी लेंथ है, ये विड्थ है, ठीक है। तो ये देखिए, ये मेरी कन्नी है फैब्रिक की। तो आप देख सकते हैं जिस तरफ कन्नी होती है वो हमारी लेंथ होती है, कपड़े की लंबाई होती है, ठीक है। और ये हमारी विड्थ है, यानी कि चौड़ाई है कपड़े की। इस कपड़े को हम 2 तरीके से समझेंगे। अब मैं आपको दूसरे तरीके से बताती हूँ। ये हमारा कपड़ा है 4 मीटर। अब मैंने फिर से एक बॉक्स क्रिएट किया है, ठीक है। तो जहाँ पर पहले मैंने लेंथ लिखा था वहाँ पर मैंने सीधा लिखा है, स्ट्रेट यानी कि, ठीक है। तो ये हमारा सीधा कपड़ा होता है जो लंबाई की तरफ होता है, और जो चौड़ाई की तरफ होता है वो हमारा आड़ा कपड़ा होता है। तो हमने कपड़े को कट किस तरफ करना होता है, सीधी साइड को। आड़ी साइड को हमने कट नहीं करना होता है।
कपड़े को आड़ा तभी काटा जाता है अगर उस पर डिज़ाइन वैसे बना हो, आड़ी साइड अगर डिज़ाइन बना हो, नेक डिज़ाइन हो, पल्ले का डिज़ाइन हो या फूल पत्तियां उस तरफ को हों, तो हम आड़ा काट सकते हैं। अदरवाइज़ हमने कन्नी की साइड की तरफ ही इसकी लेंथ लेनी होती है। ठीक है, तो इस तरह से हमने इंची टेप रख करके अपने कपड़े की लंबाई लेनी होती है। तो ये हमारा फैब्रिक पर हो गया और ये हमारा नोट पर भी हो गया। तो आप अपने तरीके से नोट कर सकते हैं ये पॉइंट। अब मैं सेकंड पॉइंट आपको क्लियर करूँगी सेम वीडियो में। एक तो आपने ये प्रैक्टिस करनी है कि कपड़ा सीधा और आड़ा क्या होता है, और दूसरी प्रैक्टिस आपने करनी है सिलाइयाँ लगाने की। ठीक है जी, तो आप कोई सा भी रफ कपड़ा लेकर के अपने फैब्रिक पे यानी कि अपने कपड़े पे लाइन लगा लीजिए, स्केल से लगा लीजिए चाहे इंची टेप से लगा लीजिए। ठीक है, इस तरह से आपने लाइन लगानी है और उसके ऊपर सिलाइयाँ लगाना स्टार्ट करना है। ये हमारे बिल्कुल बेसिक पॉइंट हैं। अगर आपके ये पॉइंट क्लियर नहीं होंगे तो आपकी स्टिचिंग में फिनिशिंग जो है वो नहीं आ पाएगी। हर तरह से आपने हर शेप में लाइन ड्रॉ करनी है और उनके ऊपर सिलाई लगाना स्टार्ट करना है। ठीक है, कुछ आड़ी हो गई, कुछ सीधी हो गई। ठीक है, अब हमने टेढ़ी लाइन लगानी है और उसके ऊपर भी सिलाइयाँ लगाना स्टार्ट करना है। अगर आपका ये पॉइंट क्लियर होगा तो आप फैब्रिक को जब सिलोगे, जब आपकी नेक्स्ट क्लास होगी तो आपको इजी होगा। ठीक है, तो ये देखिए अब मैंने राउंड शेप दी है, तो आप अपने अकॉर्डिंग शेप दे लीजिए फ्री हैंड से। नहीं होता है आप कोई कटोरी वगैरह रख लीजिए, उसके साथ ये शेप दे लीजिए। और ये जो पौंचे पर हम सर्कल बनाते हैं उस तरह से आप सर्कल बनाएंगे सांप सीढ़ी की तरह। ठीक है, पहले बड़े बड़े बना लीजिए, फिर आप धीरे धीरे छोटे छोटे ट्राई कीजिएगा। तो ये आपकी सेकंड प्रैक्टिस होगी। तो हमने इसे वीडियो में दो टॉपिक क्लियर किए हैं। एक तो हमने कि फैब्रिक क्या होता है और दूसरा कि सिलाइयाँ हमने कैसे लगानी है। ठीक है, तो राउंड जो है ना, वहाँ पर भी आपने इसी तरह से जैसे सर्कल ड्रॉ किया है वैसे ही अपने सिलाइयाँ लगानी है और ट्रायंगल में भी सेम इसी तरह से सिलाइयाँ लगानी है। ठीक है, आई होप आपको इतना समझ आ गया होगा। अब आपने क्या करना है, अपनी नोटबुक लेनी है और इस तरह से आपने ड्राइंग बना लेनी है और एक पेज पे इस तरह से ड्राइंग बना लेनी है। फिर आपने ये सारा कुछ कपड़े के ऊपर ट्राई करना है जैसे जैसे मैंने बताया है कि आपको समझ आया है या नहीं आया है। आपने नेक्स्ट वीडियो में मुझे ज़रूर बताना है कि आपको सेकंड वीडियो कितनी अच्छी लगी थी और कितनी नहीं, और कौन सा आपका टॉपिक क्लियर हुआ है और कौन सा नहीं हुआ है। हो सकता है कि मैं एक दिन छोड़ करके क्लास लूँ, तो आपने हर टॉपिक को क्लियर करना है। अगर मुझसे रोज़ हो पाएगा तो मैं रोज़ क्लास दूंगी। ठीक है जी, तो कपड़े के ऊपर भी मैंने निशान लगा दिए हैं, आप यहाँ पर समझ सकते हैं। ये हमारा चौड़ाई वाला पार्ट है यानी कि आड़ा पार्ट। ठीक है, और ये जो मैंने नीचे एरो लगाया है ये हमारा लंबाई वाला पार्ट है यानी कि सीधा। ये हमारी सीधी साइड है और एक हमारी आड़ी साइड है। तो ये दो टॉपिक आपको क्लियर करने हैं और नेक्स्ट वीडियो में हम ड्राफ्ट करेंगे सिंपल शर्ट का, बिल्कुल बेसिक सा ड्राफ्ट करेंगे जो कि आपको समझ में आ जाएगा ईज़िली। और ये जो स्टिचिंग की मैंने लाइनें ड्रॉ की हैं ये आपने ज़रूर से फुल प्रैक्टिस करनी है इनकी। और वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन ज़रूर से प्रेस कर लीजिएगा और अपने फ्रेंड सर्कल में वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा, जिससे कि जो भी सीखना चाहता है वो सीख पाएगा। ठीक है, थैंक यू।